कार आहे मराठीत बोल मराठी कसं येत नाही अरे तो बोलेल नाही बोलणार त्यांच्याने काय मराठी भाषेला नुकसान होतंय का भोक पडतायत का ही केतकी चितळे म्हणते की मराठी नाही बोललो तर तुम्हाला भोक पडणार हत का तर हिचा एकदा आपण फोटो बघून घ्या हिचा दर्जा ठरवा याचे लेवल ठरवा आणि ही मराठी भाषेबद्दल काय बोलते आणि कोणत्या थिंकिंग ने बोलते हिची मन मनस्थिती काय आहे तर मराठी माणसाने हिला किती लाईटली घ्यायचं आणि किती इम्पॉर्टन्स द्यायचं ते देखील आपण ठरवलं पाहिजे आणि हिला जास्त काही भाव देण्याची गरज नाही कारण या आधीच सायको आहे जय महाराष्ट्र अभिजात दर्जा के बारे में बात करते है अभिजात ये संस्कृत शब्द है जैसे कि मैंने कहा कि उन्होंने ये जो स्व, आ, स्वतंत्र होनी चाहिए किसी भी आ, दूसरी भाषा पे आधारित नहीं होनी चाहिए ये जो भी क्राइटेरिया था वो 2024 में निकाल दिया गया ताकि मराठी बंगाली और आसामी को भी वो अभिजात दर्जा दे पाए इसलिए ये क्राइटेरिया बहुत कन्वीनियंटली निकाला गया लेकिन आई एम अगेंस्ट इट पर्सनली स्पीकिंग यदि आपको करना ही है तो फिर सारी भाषाओं को दर्जा दे दो एक ने मुझे ये भी कहा कि मतलब पर्सनल लाइफ की बात कर रही हूँ बहुत करीबी इंसान है उन्होंने मुझे ये भी कहा तो हिंदी और उर्दू को नहीं है ये दर्जा तो उन्होंने झगड़ना चाहिए आई एम like, लाइक वो क्यों झगड़े क्योंकि उनको उस दर्जा चाहिए दैट इट जस्ट शोज इनसिक्योरिटी ओके दर्जा मिला उससे क्या हुआ हमें दर्जा चाहिए दर्जा चाहिए ये आप अपनी इनसिक्योरिटी दिखा रहे हैं। मराठी बोल मराठी कस नहीं, अरे तो बोले नहीं बोलना मराठी भाषे ला नुकसान होता है का भोक पड़ता है नहीं ना तुम्हें तुम्हें, तुम्हें स्वतः इनसिक्योरिटी दाखता है छाई खुशा का फरक पड़त नहीं एक बहुत मजाक इंटरव्यू हुआ था एक मिनट मैंने सवाल लिख के लिए वो रिपोर्टर ने क्या पूछा था उसके बिकॉज